अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, برڈز में खुश आमदीद। उम्मीद है आप और आपके बर्ड्स खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम आपको एक बहुत ही प्यारे भाई इजाज़ अब्बास साहब जो कि सवात के रहने वाले उनका सेटअप दिखाएंगे, जिन्होंने मुख्तलिफ किस्म की बहुत ही खूबसूरत फिंचेस को नहायत ही खूबसूरत अंदाज में रखा हुआ है। उम्मीद है आपको ये वीडियो भी पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल बटन को ज़रूर दबा लें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो बर वक्त मिल सके। तो चले वीडियो का आगाज़ करते हैं।